वेलकम टू उज़मा रिजवान किचन। आज मैं बना रही हूँ रबड़ी कुल्फ़ी। कुल्फ़ी खोए मलाई दी ते सब नू खानी चाहिए ये आवाज़ तो आप अपनी गली महल्ले में रोज़ ही सुनते हैं। यही कुल्फ़ी घर में बनाएंगे और उस कुल्फ़ी से कहीं ज़्यादा मज़े की कुल्फ़ी हम घर में बनाएंगे। तो आइए टाइम वेस्ट किए बगैर चलते हैं अपनी आज की रेसिपी की तरफ। सबसे पहले आपको इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ। फुल क्रीमी मिल्क 1 kg, खोया 4 टेबलस्पून। इसकी रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल में मौजूद है। पिस्ते बादाम काजू कुटे हुए, चीनी 3 टेबलस्पून, इलायची पाउडर 1/2 टीस्पून, ज़ाफ़रान 1 चुटकी। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। पैन में मिल्क ऐड करेंगे, हाई फ्लेम पे इसको बॉईल करेंगे। इसको कवर कर देते हैं जब तक उबाल ना आ जाए। ये देखें उबाल आ गया है। अब इसमें इलायची पाउडर ऐड करेंगे, इससे बहुत ही प्यारी खुशबू आएगी। चीनी, ज़ाफ़रान, कुटे हुए बादाम, पिस्ते, काजू। अगर आपके पास ये तीनों चीज़ें नहीं हैं आप एक भी ऐड कर सकते हैं। और आप इसको लो फ्लेम पे कवर कर देते हैं और तब तक पकाना है जब तक दूध 1/2 kg ना रह जाए। ये देखें दूध पकने के बाद 1/2 kg रह गया है। पिस्ते बादाम ज़ाफ़रान की वजह से कितना प्यारा कलर आया है। अब इसमें खोया ऐड कर देते हैं, इससे कुल्फ़ी बहुत ही मज़े की बनेगी। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। आप भी लाजमी बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगी, बहुत ही मज़े की बनती है। अब मैं आपको कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ। ये देखें बहुत ही क्रीमी है। अब इसको ठंडा कर लेते हैं। ये देखें इसका कलर चेक करें, ठंडा हो गया है। अब कुल्फ़ी मोल्ड ले लें। अगर आपके पास कुल्फ़ी मोल्ड नहीं है आप डिस्पोजेबल गिलास में भी जमा सकते हैं। अगर वो भी नहीं है तो स्टील के किसी भी बर्तन में आप कुल्फ़ी जमा सकते हैं। अब इसको 8 घंटे या फिर ओवरनाइट फ्रीज़र में रख दें। ओवरनाइट फ्रीज़र में रखने के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ओवरनाइट फ्रिज में रखने के बाद मैंने निकाल लिया है। अब इस मोल्ड को किसी पानी वाले बर्तन में कुछ सेकंड के लिए रख दें। अब इस तरह से निकाल लेंगे। बहुत ही मज़े की रबड़ी कुल्फ़ी हमारी रेडी है। आप भी लाजमी ट्राई कीजिएगा और फ़ीडबैक लाजमी दें कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी। मज़ीद अच्छी वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकॉन को लाजमी प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। दुआओं में याद रखिएगा। आपके कीमती वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।